बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू जेड के कैटल फार्म। पहले मेरा जायद खान कैटल फार्म के नाम से चैनल था, अब मैंने नाम चेंज कर दिया है, शॉर्ट कर दिया है, जेड के कैटल फार्म कर दिए। तो जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर भी कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये कुछ जानवर खड़े हुए बिकने के लिए, तो चलते हैं इनके रेट लेने के लिए। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आपका क्या नाम है? वलीदाद वलीदाद। वलीदाद भाई, वीडो नहीं भाई, ये कौन सा जानवर है? ये पंजाब का है पंजाब का है जी। कितने दांत है? पता नहीं, दान नहीं चेक किया अभी। दांत नहीं चेक किया। अभी आ गया सारा माल अभी। अच्छा, इसके रेट क्या है? अभी आ गया सारा माल? जी। अच्छा, रेट का भी पता है कुछ? इसका 95 95 95,000 जी। इसके 95,000 मांग सेठ रहे। आ गया है खुद। सेठ आ गया फिर? हाँ तो चलें फिर सेठ से पूछते हैं। सही। तो इधर इसके ये मालिक है नहीं, अभी फ़िलहाल आते हैं तो फिर उनसे रेट लेते हैं। ये इनका बंदा है जो यहाँ इनके पास होता है, जानवरों को चारा वगैरह डालता है। तो उसने तो इसके 95,000 रेट बताए हैं। तो अभी वो कह रहे हैं मुझे सही मालूम नहीं है, माल आज ही उतरा है, तो मैं नहीं बता सकता। कोई रेट गलत हो गया तो फिर मेरे लिए मसला हो जाएगा। तो ये जानवर देख लें, ये कट्टू माल है सारा, लेकिन माशाल्लाह अच्छे जानवर हैं। ये वाइट वाली बछड़ी है, ऑस्ट्रेलियन, ये बछड़ा है। ये देखिए खड़े हुए, उनके पीछे बाद में जाते हैं। ये देखिए ये प्यारा बछड़ा खड़ा है, इसके 70,000 रुपये बोले हैं भाई ने। तो ये तो वीडियो कैमरा देख के जो है ज़्यादा बोलते हैं, तो वैसे है इतना का नहीं ये बछड़ा, और गुंजाइश भी हो जाती है, फाइनल रेट में। देखिए माशाल्लाह खूबसूरत बछड़ा है। एक ये बछड़ा भी खड़ा है, ये भी माशाल्लाह प्यारा है। तो ये गुलाबी बछड़ा कितना, ये और भी माल खड़ा हुआ देखो। ये सभी तरह गायें बछड़े मिक्स हैं, ये कट्टू माल भी है और कुछ पालने वाले भी। मैंने सोचा एक आपको ओवरव्यू दे दूं। हमारी बात भी देख लो भाई, आज ही बोलेगा मुअज्जिन ने दिलवाया था। नहीं अपने समझ में देखो।